العالمين الصلاة والسلام على رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين إمام الأولين والآخرين سيد الرسل والنبيين سيدنا ومولانا ومأوانا وملجانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الصديقين الصادقين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان الله. شیر مصطفیٰ سبحان اللہ مفتی اعظم سندھ خطیب بے مثال سبحان اللہ حضرت علامہ مفتی عبد الرحیم سکندری سبحان اللہ رحمہ اللہ تعالی ونور الله مرقده وأعلى الله مقامه في الجنة سبحان الله کے عرس مبارک اور جلسہ دستار فضیلت و تقسیم اسناد کی یہ تقریب سعید ہے جس میں ہم آپ سب جمع ہیں سبحان اللہ الحمد للہ علی احسانہ مفتی صاحب رحمہ اللہ تعالی نے اپنے آثار کے طور پر کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً جھاگ بھک سے اڑ جاتا ہے وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ لیکن جو چیز انسانیت کو نفع پہنچائے اللہ تبارک و تعالی ان اداروں کی صورت میں ان صاحبان ایمان کی صورت میں ان آثار کو باقی رکھتا ہے باقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و احسن عملا تو باقیات صالحات اولاد امجاد کی صورت میں ہو تلامذہ کی صورت میں ہو اداروں کی صورت میں ہو اللہ نے فرمایا کہ ثواب کے اعتبار سے اس کی بارگاہ میں بہترین چیزیں یہی ہیں اور جن کی بنیاد پر آخرت میں نجات کی امید کی جا سکتی ہے وہ چیزیں یہی ہیں آج میرے ساتھ بلکہ میں کی رفاقت میں آیا حضرت زیغم اسلام مناظر اہل سنت خطیب اسلام حضرت علامہ سید مظفر شاہ صاحب دامت برکاتہم اور حضرت علامہ مفتی عابد مبارک صاحب دامت برکاتہم میرے ساتھ کراچی سے تشریف لائے ہیں سبحان اللہ مجھے خوشی ہے کہ
مفتی صاحب رحمہ اللہ تعالی نے اپنے مشن کو جاری رکھنے کے لیے اور نہ صرف جاری رکھنے کے لیے بلکہ ارتقاء کے اعلیٰ مقام تک پہنچانے کے لیے اپنے صاحبزادگان کی صورت میں ایک بہت بڑا ورثہ ہمارے درمیان چھوڑا ہے اور علامہ ڈاکٹر حق النبی صاحب جی زمجدہم جو جامعۃ الازہر سے بھی پڑھ کر آئے ہیں اور وہ مفتی صاحب کے جانشین ہیں اور دوسرے جانشین حضرت علامہ صاحبزادہ نور النبی صاحب جی زمجدہم ہمارے علامہ حق النبی نے میدان خدمت اور تصنیف و تالیف کو سنبھالا ہے، حضرت علامہ نور النبی نے ادارے کے نظم اور تدریس کو سنبھالا ہے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ادارہ آنے والے چند برسوں میں بہت ترقی کرے گا۔ میری تمنا ہے، میری آرزو ہے کہ یہاں کسی مین روڈ پر ایک بڑا خطہ اراضی اس ادارے کو ملے تاکہ جو لوگ اس شاہراہ سے گزریں تو ان کو پتہ چلے کہ اہل سنت کا اس خطے میں عنوان یہ ہے، اہل سنت کی پہچان یہ ہے اور اہل سنت کا علمی وقار یہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی، آج جلسہ دستار فضیلت و تقسیم اسناد ہے، اس کی روح کیا ہے؟ کیونکہ جب ہمارے یونیورسٹیوں میں، ہمارے تعلیمی اداروں میں کانووکیشن کے جلسہ تقسیم اسناد ہوتا ہے، جو گریجویٹ اور ماسٹر بنتے ہیں، پوسٹ گریجویٹ بنتے ہیں، پی ایچ ڈی کرتے ہیں، تو پھر ان کے لیے انگریزی میں کانووکیشن کہتے ہیں، اردو میں جلسہ تقسیم اسناد کہتے ہیں، وہ منعقد ہوتا ہے جیسے آج آپ یہاں پر تشریف فرما ہیں۔ جب ہماری کراچی یونیورسٹی میں کانووکیشن یا جلسہ تقسیم اسناد ہوتا ہے تو باہر طلباء کے بینر لگے ہوتے ہیں کہ ہمیں ڈگری نہیں، روزگار چاہیے۔ گویا انہوں نے جو حاصل کیا اور وہ ڈگری یا سرٹیفکیٹ کی صورت میں جو انہیں اشتہار ملا، تو جب وہ مارکیٹ میں بکتا نہیں ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جب یہ کاغذ، یہ ڈگری، یہ مارکیٹ میں بکتی نہیں ہے تو اس کو آگ لگاؤں، ہمارے کس کام کا؟ تو ایک وہ ڈگری ہوتی ہے کہ پیٹ نہ بھرے تو کسی کام کا نہیں، وہ راحت نہ پہنچائے تو وہ ڈگری کسی کام کی نہیں ہے۔ ایک سند یہاں سے جاری ہوتی ہے، اس سند میں اور اس سند میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اس لیے کہ یہ جو یونیورسٹیوں کی ڈگریاں ہیں، یہ جو سائنس اور ٹیکنالوجیز کے علوم ہیں، اس کی طرف ہمیں آگے دیکھنا پڑتا ہے، اور یہ جو دین کی سند ہے، اس کی طرف ہمیں پیچھے جانا پڑتا ہے۔ کہاں جانا پڑتا ہے؟ جہاں سے یہ دین چلا ہے
उस मंबे की तरफ जाना पड़ता है। इसलिए हमारे यहाँ उलमा ने कहते हैं कि अल इस्नादु मिन दीन व इल्ला काला मन शाअ मा शाअ। जब कोई आलिम दीन का दावा करेगा, आलिम दीन बनने का या मुहद्दिस बनने का दावा करेगा, तो यहाँ मुजर्रद दावा कबूल नहीं होगा, सनद मांगी जाएगी। क्यों? कि दीन की बुनियाद सनद पर है। अगर हम सनद की शर्त को उठा दें तो फिर जिसके जो जी में आएगा बकता फिरेगा, तो दीन में ये कबूल नहीं है। इसलिए हमारी सनद क्या है? हमारी सनद ये है कि इस तालिबे इल्म ने हमारे इस शेख से पढ़ा, इन्होंने अपने शेख से पढ़ा, उन्होंने अपने उस्ताद से पढ़ा, उन्होंने अपने उस्ताद से पढ़ा, और 1443 साल का सफर तय करके ये सिलसिला बसिलसिला कड़ी ब कड़ी ये हमारा रिश्ता ताजदार कायनात से कायम हो जाता। इसलिए और जब तक ताजदार कायनात से सिलसिला जुड़े नहीं, उस इल्म की कोई हैसियत नहीं है। इसमें दरमियान में कोई कड़ी टूटनी नहीं चाहिए। तो जब हमारी कड़ी चलेगी और 1450 सदियों का सफर तय करेगी, तो फिर जाकर ये जुड़ जाएगी ताजदार कायनात, ताजदार खत्म नबूवत, सरवरे कौनो मकान, वजह तखलीक अर्दो समा, इमामुल अंबिया, ज़ात पाक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से जाकर जुड़ेगा। और इन वास्तों से आज सनद पाने वाला हुजूर का शागिर्द बन जाएगा। अब मेरा आपसे सवाल है कि हुजूर को हमने देखा, हुजूर से बराए रास्त हमने पढ़ा, तो हमारा इल्म तो सिलसिला ब सिलसिला, कड़ी ब कड़ी, लड़ी ब लड़ी, उस्ताद ब उस्ताद, शेख ब शेख चलकर सहाबी तक पहुंचता है। और हुजूर से सबसे पहले जो इस दीन को सीखा, किन्होंने सीखा? जोर से बोलो। हुजूर के पहले शागिर्द कौन थे? हुजूर ने पहले खुद किसको पढ़ाया? सहाबा को पढ़ाया। तो हमारी पहली कड़ी कौन है? सहाबाए किराम है। अगर ये पहली कड़ी न जुड़े तो इल्म का रिश्ता नबूवत से नहीं जुड़ता। इसलिए जो आज दीन पर हमला करना चाहता है, जो आज दीन को मशकूक बनाना चाहता है, वो हमला करता है जाते सहाबा पर। क्यों? कि जाते सहाबा ने ये अमानत अल्लाह के रसूल से बराए रास्त हासिल की। अल्लाह के रसूल के बराए रास्त शागिर्द थे। ये वो लोग थे कि जिन्होंने अल्लाह के रसूल को सोते जागते, चलते फिरते, बज्म में, रज्म में, खलवत में, जलवत में,
यहाँ तक कि जिब्रील अमीन को बशक्ल बशरी अल्लाह के रसूल के घुटनों से घुटने मिलाकर एक तालिब इल्म की हैसियत से बैठकर सवाल करते हुए भी देखा है। हर लम्हे को देखा, हर मरहले को देखा और इतना देखा और इतनी हिफाजत की कि आपकी ज़बान मुबारक से जो एक कलिमा निकला वो आज तक महफूज है। और इसीलिए आपकी खिताबत का तकल्लुम का अंदाज ये नहीं था कि झाग छूट रही है और न जाने क्या क्या हो रहा है, ये नहीं। काना कलाम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलामन फसलन यफहमुहु कुल्लु मन समिअहु। साहबा ने फरमाया कि ताजदारे कायनात जब बोलते थे, खिताब करते थे, तो आपकी ज़बान मुबारक से, नूरानी ज़बान से नूरानी कलिमात जब निकलते थे तो एक एक कलमा जुदा महसूस होता था, जैसे मोतियों की लड़ी होती है, एक एक कलमा जुदा जुदा निकलता था तो जो भी सुनता उसको समझ जाता है। आजकल तो नातफा नात भी पढ़ता है तो पीछे इको होना चाहिए, म्यूजिक होना चाहिए ताकि उसकी गूंज नजर आए। तो सुन्नत मुस्तफ़ा तो ये नहीं है, सुन्नत मुस्तफ़ा तो ये है कि एक एक कलिमा एक एक लफ्ज ऐसे निकले कि हर सुनने वाले को मालूम हो जाए, एक एक लफ्ज मालूम हो जाए। इसीलिए तो आज एक एक लफ्ज रिकॉर्ड है। और सिर्फ लफ्ज नहीं है, जिस कैफियत में आपने लफ्ज अदा किया वो कैफियत भी हदीस की किताबों में रिकॉर्ड है। मसलन साबी बयान करते हैं कि ये कलिमात अदा करते हुए अल्लाह के रसूल पर गजब और जलाल के ऐसे आसार जाहिर हुए कि रुखसाल मुबारक सुर्ख हो गया। हमें ऐसा लगा कि अन्नमा उसरा अला वजनतई है अर्रुमान, कि जैसे आपके मुबारक नूरानी रुखसारों पर अनार निचोड़ दिया गया है। मेरे आका ने जितनी मर्तबा जिंदगी में तबस्सुम फरमाया, जितनी मर्तबा जिंदगी में ज़हक फरमाया, जिसको हम हंसी कहते हैं, तबस्सुम को मुस्कुराहट कहते हैं, और चंद मर्तबा कह कहा फरमाया, वो भी हदीस की किताबों में महफूज है। एक सहाबी एक हदीस बयान करते हुए हंस दिए। जब बात खत्म हुई तो उनसे पूछा कि भाई ये क्या हो गया आपको कि हदीस बयान करते हुए हंस दिए। उन्होंने फरमाया कि मैंने जब अल्लाह के रसूल से ये हदीस सुनी थी तो इन कलिमात को अदा करते हुए मेरे आका भी हंस दिए थे। मैंने भी आका से यही सवाल किया था कि या रसूल अल्लाह कि आपने कैसे ज़िक्र फरमाया, तो हुजूर ने फरमाया कि इस मौके पर अल्लाह ने भी ज़िक्र फरमाया जैसा कि उसकी शान तो बताओ रूए जमीन पर किसी की जिंदगी का रिकॉर्ड ऐसा महफूज है? बोलो। तो ये सनद है हमारे यहाँ। एक मैं लाहौर में गया, वहाँ पर गवर्नमेंट नेशनल मैनेजमेंट कॉलेज है गवर्नर हाउस के बराबर में, जहाँ आपके ग्रेड 20 के ब्यूरोक्रेट्स जो है उनकी ट्रेनिंग होती है, तो हमें भी बुलाते हैं लेक्चर के लिए, डिस्कशन के लिए।
तो मैंने लेक्चर दिया, सवालों जवाब शुरू हुआ, तो एक ब्यूरोक्रेट जो अपने आप को इमामुल उकला समझते हैं, सुना कि मुफ्ती साहब हदीस की तो ये बात है कि कोई सही है कोई ज़ईफ़ है कोई क्या है, हम सब कुरान पर ही क्यों न जमा हो जाएं। मैंने कहा आपकी बात में तो बड़ी अपील है, सीधा दिमाग से टकराती है, लेकिन मेरा आपसे सवाल है, जरा मुझे ये तो बताइए आप कि आपको ये कैसे पता चला कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है? क्या आज की रात आपके पास कोई फरिश्ता आया था बताने के लिए? क्या आप सुबह उठे थे तो आपके सराने कोई नविश्ता था रब्बुल्जलाल का कि ये कुरान मेरा कलाम है? तो जवाब नहीं। मैंने कहा कि सुनो, जिन सहाबा ने अल्लाह के रसूल की मुबारक जबान से सुनकर बताया कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है, उन्होंने ही बताया कि हदीस रसूलुल्लाह का कलाम है। सुभान अल्लाह। अगर हदीस के कलाम रसूल होने के बारे में उन सहाबा का कौल मोतबर नहीं है तो कुरान के कलामुल्लाह होने के बारे में कैसा मोतबर कैसे हो जाए? इसलिए हदीस पाक में अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस बयान करते हैं कि कुंतु अक्तुबो कुल्ल शैइन अस्माउहू मिन रसूलिल्लाह, मैं अल्लाह के रसूल की मजलिस में बैठता तो हुजूर जो इरशाद फरमाते मैं नोट्स लेता था लिख लेता था। एक दिन मेरे आका ने देखा कि मैं लिख नहीं रहा, हुजूर ने पूछा कि तुम तो लिखा करते थे आज क्या बात हो गई? तो उन्होंने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह कुछ समझदार लोगों ने मुझे बताया है कि इन्न नबी बशर यतकल्लमु फिल गज़ब वल रिदा, कि नबी बशर है, कभी कैफियत जलाल में होता है कभी कैफियत जमाल में होता है, इन कैफियत में बंदा बात कुछ से कुछ कह देता है, हर बात मत लिखा करो। तो मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अंगुष्ट मुबारक से अपने दाहने मुबारक की तरफ इशारा करके फरमाया कि मैं कैफियत गजब व जलाल में हूँ या कैफियत मसरत व जमाल में हूँ, जो कुछ कहूँ लिख दिया करो, क्योंकि कोई भी कैफियत हो इस मुंह से हक के सिवा कुछ भी जारी नहीं होता। इसलिए तो आज जो साजिश हो रही है तो समझ जाएं आप कि ये जो सहाबा पर के नामूस पर हमला किया जा रहा है तो ये दीन की बुनियादों पर हमला किया जा रहा है, ये दीन की बुनियादों में डायनामाइट भरा जा रहा है। क्यों? कि जब नबूवत के बाद पहली कड़ी को मशकूक बना दिया जाए तो इमारत दीन में बाकी कुछ बचेगा? तो इस साजिश को समझने की जरूरत है। और ये जो साजिश हो रही है ये बड़ी साइंटिफिकली, ये बड़ी अय्यारी से हो रही है, ये बड़ी चालाकी से हो रही है और जज्बात से खेल कर कि अहले बैत अतहार की शान बयान की जा रही है और लोग अकीदत में डूबे होते हैं। इसलिए ये बात समझने की जरूरत है कि आज इस्लाम में नकब कहां से लगाई जा रही है और गैर नहीं लगा रहे हैं। गैर क्योंकि सामने का दुश्मन तो पता है, उसको तो आप पहचानते हैं, लेकिन जो मारे आस्तीन हो, जो आपकी आस्तीन में छुपकर जो सांप डसे उससे बड़ा खतरनाक कोई और हो सकता है?
बोलो आमीन। उससे ज्यादा खतरनाक तो कोई नहीं हो सकता। और ये मारे आस्तीन बनकर खैरख्वाह के रूप में, इश्क मुस्तफा के रूप में हमला करना, ये खैरख्वाह बनकर हमला करना, ये पहला हरबा शैतान का था। किसका था बोलो? शैतान का। कुरान बताता है फाज़ल्लहुम अश्शैतान, कि शैतान ने हजरत आदम और हव्वा को बहका दिया। और कैसे बहकाया? फरमाया कि वह मां नहा को मां अंतिल कुमत शजरते इल्लान तकूना मलकैने ओ खालिदीन। आपको पता है शैतान ने कहा आपको जिस दरख्त के करीब जाने से रोका गया, क्यों रोका गया है? किसका फल खाकर आप फरिश्ते बन जाएंगे या आपको दायमी जिंदगी मिल जाएगी। तो हमला करने के तरीके समझ में आए? और अल्लाह की कसम खाकर, इसलिए हर वायद आजकल झूठा अल्लाह की कसम खाकर के रहा, जितना नजराना बड़ा मिले उतनी बड़ी कसम खाता है। और वक्कासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासहीन, और शैतान कसमें खाकर कहने लगा कि मैं आपका बही ख्वाह हूं, आपका वेल विशर हूं, मैं तो अहले बैत अतहार का मुहिब हूं। तो आज भी कसमें खाकर और खैरख्वाह बनकर और मुखलिस बनकर आपके अंदर घुसकर दीन पर हमला किया जा रहा है। इसलिए ऐसे जो मारे आस्तीन हैं, इनको पहचानने के लिए आपको उलमा से वाबस्ता रहना जरूरी है, आपको उलमा से जुड़ा रहना जरूरी है। अजीजाने ग्रामी, ये हमला कैसे होता है? हुजूर की तारीफ, अहले बैत अतहार की तारीफ। तो अहले सुन्नत व जमात वो हैं कि अल्लाह की जात की शान बयान करे, हमारी रूह को सुकून मिलता है। अल्लाह के रसूल की शान बयान की जाए, हमारी रूह को सुकून मिलता है। अहले बैत अतहार की शान बयान की जाए, हमारे रूह को सुकून मिलता है। उम्महातुल मोमिनीन की शान बयान की जाए, हमारे रूह को सुकून मिलता है। अस्हाबे रसूल की शान बयान की जाए, हमारी रूह को सुकून मिलता है। औलियाए कामिलीन की शान बयान की जाए, हमारी रूह को अइम्मा दीने मतीन की शान में बयान की जाए, हमारी रूह को सुकून मिलता है। लेकिन शान हुदूद शरीयत में होगी। किस में होगी? हुदूद शरीयत में। हुजूर ने फरमाया कि ला तुतरूनी कमा अतरत नसारल मसीह इब्न मरियम, खबरदार मेरी शान बयान करने में वो मुबालगा न करना कि जो नसारा ने मसीह इब्न मरियम के बारे में किया है, कि नबुव्वत के मकाम से उठाकर अल्लाह का बेटा बना दिया है, नबुव्वत के मकाम से उठाकर सालिसु सलासा उलूहियत का जुज बना दिया, तो ये तारीफ नहीं है। फिर ये दीन में नखब लगाना है। इसलिए हुजूर ने फरमाया कि खबरदार, इसलिए उलमा ने फरमाया कि ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक्कुहु, कि हुजूर की तारीफ जैसा कि तारीफ बयान करने का हक है, ये बंदे के बस की बात ही नहीं है।
मिम वजहे कल मुनीरो मुनीरे लकद नुबिर अल कमर, आपके रोशन करने वाले चेहरे से सूरज रोशन हुआ। और फिर फरमाया कि या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर ला युम्किनु सनाओ कमा काना हक्कुहु बादल खुदा बुजुर्ग तो ये किस्सा मुख्तसर। तो उलूहियत से नीचे शान बयान होगी मुस्तफा की, उलूहियत से नीचे। और गालिब ने कहा कि गालिब सनाए ख्वाजा बयज़दां गुलाश्तें कहाँ जात पाक मर्तबदान मोहम्मद कि कोई ये दावा करे कि मैंने कमाल अजमत मुस्तफा को बयान कर दिया तो ये दावा सच्चा नहीं है। कमाल अजमत मुस्तफा को तो बतरीक कमाल वो जात बयान करेगी जो शान को जानती है, जो उनकी रिफतों को जानने वाला है, और वो कौन है? ज़ात पाक रब्बुल आलमीन है। तो गालिब ने कहा कि मैंने अपनी मिसाज के मुताबिक जो हो सका कर दिया, लेकिन कमाल सनाए मुस्तफा को मैंने रब पर छोड़ दिया। क्यों? कि वो शान मुस्तफा को जानता है। मोहम्मद से खुदा से पूछिए पूछिए शान मोहम्मद, इसलिए कहा गया कि शान मोहम्मद पूछनी हो तो रब से पूछो और शान रब पूछनी हो तो मुस्तफा से पूछो। इसलिए जब हुजूर ने अपनी जात के बारे में हुदूद शरिया को क्रॉस करने की इजाजत नहीं दी तो किसी और के बारे में हो सकती है? नहीं। तो आज साजिश क्या है? शान अहले बैत बयान की जा रही है, करो। लेकिन ये कहां लिखा है कि शान अहले बैत बयान करने का हक अदा नहीं हो सकता ता वक्ते क्या आप इशारतन किनायतन सराहतन तारीजन तोरियतन ईहामन सहाबी की तनकीस न करें? तो ये कबूल नहीं। बोलो, अजमत अहले बैत कबूल है, शान अहले बैत कबूल है, लेकिन इसकी आड़ में तौहीन सहाबा कबूल नहीं है। शान अहले बैत जितनी बयान करो बोलो कबूल है, अजमत अहले बैत हुदूद शरा में जितनी बयान करो कबूल है, लेकिन इसकी आड़ में तौहीन सहाबा कबूल नहीं है। ये बुनियादी पॉइंट है जो आप सबको समझने की जरूरत है, और ये वो जो दामे हमरंग जमी है जो आज फैलाया जा रहा है। फिर दाइये इस्लाम तो वो बने, मल्लगे दीन तो वो बने, खतीबे मसलके अहले सुन्नत तो वो बने कि जो अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह के रसूल की रजा के लिए। इकबाल ने कहा था, फैसला तेरा तेरे हाथों में है, दिल या शिकम। वो कहते हैं कि ये तुम्हें फैसला करना होगा कि दिल की बात माननी है या पेट की माननी है। तो आप बोलो दिल की माननी है या पेट की माननी है? दिल की माननी है। तो मसला आजकल ये है जो पेट के पर की पूजा करने वाले हैं तो वो राफ्सियों के यहाँ जाएंगे तो वो माल फेंकेंगे, तफजीलियों के यहाँ जाएंगे तो वहां मार्केट में वो माल फेंकेंगे, सुन्नियों के यहाँ जाएंगे तो फिर जो आपको पसंद है वो फेंकेंगे,
लेकिन जो आपको राफसी की दुकान पर नजर आए, तफजीली की दुकान पर नजर आए, तो फिर उसे अहले सुन्नत के स्टेज पर नजर आना चाहिए? नहीं। बोलो नहीं। तो ये आपको फैसला करना है। सुभान अल्लाह। नहीं है कि नारे लगाने हैं, बस खोपड़ी को भी जरा इस्तेमाल करना है, दिमाग को भी इस्तेमाल करना है। तो ये जो दो रुखे हैं, जू वजहैन हैं, और सब जानते हैं उनको, और आपके संग में ये सब ड्रामे हो रहे हैं, ये ड्रामाबाजी बंद होनी चाहिए, क्लियर कट लाइन खींचनी चाहिए। वाह वाह वाह। और उलमा को फ्रंट लाइन पे आना चाहिए। सुभान अल्लाह। दीन से बालातर कोई पीर नहीं है। और से बोलो नहीं है। कोई पीर दीन और शरीयत से बालातर नहीं है। शरीयत हम पर भी हाकिम है और पीरों पर भी हाकिम है। हमें भी शरीयत के मैयार पर तोला जाएगा और पीरों को भी शरीयत के मैयार पर तोला जाएगा। ये जो कहते हैं कि शरीयत और है, तरीकत और है, आला हजरत ने ये दरवाजा बंद कर दिया। आपने फरमाया कि शरीयत असल है, जोर से बोलो शरीयत असल है, और तरीकत उसकी फरा फरा शाह। शरीयत असल है, मंबा है, सोर्स, और तरीकत उससे निकला हुआ दरिया है। सुभान अल्लाह। तो बोलो दरिया का रिश्ता मंबा से टूट जाए तो सूख जाएगा? बोलो सूख जाए। तो जिस तरीकत का रिश्ता शरीयत से टूट गया है वो तरीकत सूख गई है, और साहिब शरीयत ताजदार कायनात उससे रूठ गए। समझ में आई मां? इसलिए उन्होंने फरमाया कि तरीकत की शरीयत से जुदाई नामुमकिन महाल है। शरीयत ही असल कार है, शरीयत ही महक व मेयार है, शरीयत पर ही सबका मदार है, और जो शरीयत से निकले तो वो जंदिका है, फ्रेब है, फ्रॉड है। इसलिए आला हज़रत ने कहा कि पीर को आलिम होना चाहिए। पीर को क्या होना चाहिए? आलिम होना चाहिए। आलिम होगा तो शरीयत की हुदूद को जानेगा ना, या कम से कम उलमा के कदमों में बैठने वाला होना चाहिए, इल्म की कदर करने वाला होना चाहिए, उलमा का इकराम करने वाला होना चाहिए। इल्म का मकाम सबसे बुलंद है, इल्म विरासत नबूवत है, इल्म शियारे नबूवत है, इल्म ही वो एजाज है जिसकी वजह से अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को मस्जूदे मलाइक बनाया। इसलिए अकायद के बारे में क्लैरिटी होनी चाहिए, बिल्कुल टोक अंदाज में वजाहत होनी चाहिए। और आज जो मेरे दोस्त, मेरे साथी फारिग तहसील होने वाले हैं, सनद पाने वाले हैं, उनको भी मेरा पैगाम है। उनका मेरा पैगाम क्या है कि दीन के लिए अपने आप को आपने पेश किया है तो दीन की खिदमत को शियार बनाओ। सुभान अल्लाह। दीन से रिश्ता जोड़े रखो। सुभान अल्लाह। और कोई सुल्तान वक्त हो, कोई चौधरी, कोई वडेरा, कोई मुखी, कोई वजीर, कोई कुछ भी हो, कोई पीर हो, कोई मीर हो, दीन को उसके आगे झुकने नहीं देना।
दीन के परचम को बुलंद रखना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी है, ये आपकी जिम्मेदारी है। इसलिए मैं अभी हाल ही में इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर गया, एक सेमिनार था, खुतबा की ट्रेनिंग थी पूरे रियासत में। तो मैंने कहा कि मैंने ये कंपनियों के मार्केटिंग एजेंट होते हैं ना, जो अमेरिका से, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से, येल यूनिवर्सिटी से, कैम्ब्रिज से एमबीए मार्केटिंग करते हैं, तो मैंने उनसे कहा कि एडवर्टाइजमेंट जो तुम करते हो तो तुम्हारे इश्तिहार की साइंस क्या होती है। उन्होंने कहा हमारी साइंस ये होती है कि हम इश्तिहार सुनने वाले और देखने वाले को ये बावर कराते हैं कि ये प्रोडक्ट जो मैंने बनाई है इसको अगर तुम नहीं खरीदोगे तो तुम्हारा नुकसान हो जाएगा। ये नहीं कि जैसे चौकों में वो कंघी बेचता है खैरात मांगने के बहाने, वो नहीं, कि हम इश्तिहार में ये बताते हैं कि बाबा इसको आप खरीद लोगे तो आपका भला है, नहीं खरीदोगे तो नुकसान है। तो मैंने कहा फिर हम भी दीन के शरीयत के मार्केटिंग एजेंट हैं। फिर हमारा काम क्या है कि दीन की मार्केटिंग इस तरह करें कि सामने वाले को पता चले कि इस दीन से मैंने रिश्ता तोड़ दिया तो ये मेरा नुकसान है, तो तब वो दीन की तरफ आएगा। लोगों को दीन की तरफ अट्रैक्ट करना, माइल करना, ये मेरा और आपका काम है। ये नहीं है कि टांट करना है, तंस करना है, किसी की इंसल्ट करनी है, नहीं। उदु इला सबील रब्बिका बिल हिकमा, लोगों को अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाओ हिकमत। हिकमत साइंस को भी कहते हैं, विजडम को भी कहते हैं, लेगेसी को भी कहते हैं, दानिश को भी कहते हैं, फरासत को भी कहते हैं, अकल को भी कहते हैं। हिकमत के साथ कि किसके साथ क्या बात करनी है, किसके साथ किस लेवल की बात करनी है। आज की नई नस्ल जो हमारी मुखातब है उनका जो इंटेलिजेंशिया लेवल है उसको हमने समझना है। पल मोइजतिल हसना और अपीलिंग मैनर है, इस तरह के बंदा खींचा चलाए। वह जादिल हम बिल्लती ही अहसन, बहस से पहल नहीं करना है, पहल मुनादरे से नहीं करना है, लेकिन अगर नागुजीर तौर पर जरूरत पेश आ जाए तो जिदाल अहसन। आजकल तो किताल अशद से शुरू करते हैं ना, तो किताल अशद नहीं, जिदाल अहसन, बहस भी करो तो अहसन तरीके से करो। क्यों? कि आपने अपना माल बेचना है। मेरा आपका माल क्या है? अल्लाह का कलाम। मेरा आपका माल क्या? अल्लाह के प्यारे हबीब की हदीस। मेरा आपका माल क्या है? शरीयत। ये तो उसका हम पर आप पर एहसान है कि उसने हमें अपने दीन की खिदमत के लिए चुन लिया। लेकिन इस दीन को उनसे भी बचाना है कि जो पेट पर दीन को कुर्बान करते हैं, जो राफसियों के यहाँ रिफ्स को बेचते हैं, जो तफसीलियों के यहाँ उनकी डिमांड पूरी करते हैं, जो आपके यहाँ आपकी डिमांड पूरी करते हैं। तो हर शहर मुल्की नेशनैलिटी वाला आपकी पार्लियामेंट का मेंबर नहीं बन सकता, तो हर स्टेज की जीनत वाला आपके सर का ताज बनना चाहिए? नहीं। बोलो नहीं। तो
फैसला करोगे इंशाअल्लाह, आपको अपने उलमा के साथ खड़ा होना होगा इंशाअल्लाह। और हुजूर अनवर ने फरमाया था अलामात क़यामत में से के तुरफाउल इल्म युरफाउल इल्म युक्बदुल इल्म, कि क़यामत तब आएगी जब इल्म हक इल्म रब्बानी उठता चला जाएगा। तो सो कि क्या किसी गुब्बारे की शक्ल में उठेगा? फरमाया नहीं, लाकी यक्बिदुल इल्म बिकब्दिल उलमा, जब उलमाए रब्बानीन उठ जाएंगे, जब मुफ्ती अब्दुल रहीम सिकंदरी उठ जाएंगे, तो कोई हकुन नबी और नूरन नबी उनकी जगह लेने के लिए मौजूद होगा तो इल्म नहीं उठेगा। लेकिन अगर कोई उनको रिप्लेस करने वाला मौजूद नहीं होगा तो वलाकी यक्बिदुल इल्म बिकब्दिल उलमा, तो इसलिए ये जो उलमा पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं ये पूरी उम्मत का फर्ज किफाया अदा कर रहे हैं, आप सब का फर्ज किफाया अदा कर रहे हैं, आप सब की जिम्मेदारी है कि आप इनकी किफालत इन इदारों की सरपरस्ती अपने जिम्मे लें। अगर आपको अपने मकान बनाने की फिक्र है तो फिर इसके बनने की भी फिक्र होनी चाहिए। आपको अपना घर बनाने की फिक्र है तो अल्लाह के घर की फिक्र पहले होनी चाहिए। मैं एक मरतबा पंजाब में गया एक जगह के, जी वो तलबा तो बहुत हैं लेकिन सर्दी है रजाइयां नहीं है, तो मैंने कहा कि बहुत बड़ा मजमा जैसे आप हैं, मैंने कहा इनको डू भरना चाहिए, इनमें से हर एक के पास दो दो मोबाइल हैं, तो ये मोबाइल तो इनको पता नहीं जहन्नम में ले जाएंगे किधर ले जाएंगे मुझे तो नहीं पता। अगर उसमें खुराफात हैं तो क्या एक मोबाइल फेंक कर ये एक तालिब इल्म के लिए बिस्तर नहीं खरीद सकते? और तुम्हारे अगर घर में छह बच्चे हैं, छह आदमी हैं, तो छह आदमी को बिस्तर दे सकते हो तो एक अल्लाह के मेहमान को नहीं दे सकते? इसलिए कि ये जिस इदारे की अपील की गई है इसको आपको तरजीह देनी चाहिए। यहाँ एक अजीम शान आली शान काबिल रश्क इदारा बनना चाहिए, और हम कभी आए आइंदा तो फिर हमें लगे कि शाहपुर चाकरों वालों ने इदारे के लिए मेन रोड पर जमीन खरीद ली है, ये जमीन खरीदोगे तो जन्नत में अपने लिए महल खरीदोगे। और जरूरी नहीं कि हर एक करोड़पति हो, जितने आपकी हैसियत है। एक वाक्य मैंने पढ़ा था कि एक बादशाह ने एक अजीम शान मस्जिद बनाने का ऑर्डर दिया और अपने इंजीनियरों से कारिंदों से कहा कि किसी का एक पैसा नहीं लगना चाहिए इसमें, मेरा पैसा लगेगा। मस्जिद बन गई, इफ्तिताह हो गया, उसने ख्वाब भी देखा कि एक महल है जन्नत में, उस पर उसका बोर्ड लगा हुआ है और बराबर में वैसा ही महल है उस पर किसी और का बोर्ड लगा हुआ है। सुभान अल्लाह। उठा तो अपने कारिंदों से पूछा कि भाई मैंने तो कहा था कि मस्जिद में किसी का पैसा नहीं लगना, तुमने किसी का लगाया? उन्होंने कहा कि लगाया तो नहीं है लेकिन एक गरीब शख्स आया था, उसने कहा कि मैं मस्जिद में हिस्सा लेना चाहता हूँ। हमने कहा बादशाह की इजाजत नहीं है। उसने कहा मुझे मजदूरी थोड़ी सी करने दे दो, मैं कुछ पत्थर उठा लूंगा ईंटें उठा लूंगा। हमें तरस आ गई और उसको मजदूरी में रख लिया, तो जो महल अल्लाह ने बादशाह को दिया वैसा ही महल अल्लाह ने उसको भी दे दिया। इसलिए जिसकी जितनी तौफीक हो इसमें हिस्सा डालेगा।
और इसीलिए अमेरिका को न आपकी फौजों की फिक्र है, न आपके असलहाने से डर है, न आपके हुक्मरानों से, वजीर आजम, सदर, गवर्नर, वजीर आला, वजीर अला, बला, किसी से नहीं। उसको फिक्र है तो मदरसों की फिक्र है। वो FATF से एक रात में 59 कवानीन पास कराना चाहता है, उसके लिए तो मदरसों के लिए। इससे अच्छा यहाँ एटम बम बनते हैं? नहीं। बोलो, गोले बनते हैं? नहीं। तोप बनती है? नहीं। इसका मतलब यह है कि यहाँ वो चीज बनती है जो हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में नहीं बनती, जो हमारे एटॉमिक एनर्जी कमीशन में नहीं बनती, जो हमारे ऐवान इख्तदार में नहीं बनती, जो हमारी अदालतों में और सब जगह नहीं बनती, यहाँ गुलामान मुस्तफा बनते, सुभान अल्लाह, यहाँ उलमा रब्बानीयीन बनते, सुभान अल्लाह। इसलिए आप जामिया अदर में जाएं, जामिया काहिरा में जाएं, जामिया दिमश्क में जाएं, जामिया बगदाद में जाएं, तो आपको क्लीन शेरों खुतबा देता हुआ मिलेगा, लेकिन मेरे पाकिस्तान के किसी छोटे से देहात की छोटी सी मस्जिद में नहीं मिलेगा, नहीं, जिसकी सूरत मुस्तफा के मुताबिक न हो वो मिंबर पर मिलेगा, नहीं। तो ये इन मदारिस का कारनामा है, सुभान अल्लाह, इन्होंने सूरत मुस्तफा को भी बचाया हुआ है, सुभान अल्लाह, और पीरखानों में भी सूरत मुस्तफा तलाश कर लिया था, हम देना मनो, ये मेरी तन गुजारिशात हैं। और असल खिताब जो है हमारे खतीब पाकिस्तान अल्लामा सैयद मुज़फ़्फ़र शाह साहब का होगा, और मैं आज मसनद फजीलत पर फायज होने वाले उलमाए किराम को मुबारकबाद पेश करता हूँ, हुफ्फाज़े किराम को मुबारकबाद पेश करता हूँ, उनके ख़ानदानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये भी कहता हूँ कि हमारे एक उस्ताद ये बताते थे कि वो मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, रिस्क एक माने रोजी के हैं, एक माने अता के हैं, कि जो हमने दिया है उसमें से खर्च करते हैं। तो अल्लाह ने चार बेटे दिए हैं, तो एक बेटा दीन के नाम पर दे दो, अगर अपना बेटा नहीं दे सकते तो एक हाफिज का खर्च बर्दाश्त करो, एक आलिम का खर्च बर्दाश्त करो। अरे आते हैं कि मैं एक आलिम का खर्च बर्दाश्त करेंगे, मैं कहता हूँ 5,000 रुपए महीना जमा करो, हाफिज का करना है तो 3,000 रुपए महीना जमा करो। आपके पैसे से जो आलिम बनेगा, हाफिज बनेगा, जब तक वो दीन की खिदमत करेगा, उसके शागिर्द करेंगे, क़यामत तक आपके लिए सदक़े जारिया है, सुभान अल्लाह। आपको अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमाए।